हाय गाइस, फिर से एक नए वीडियो में सभी लोगों का स्वागत करते हैं। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा लास्ट तक देखते रहिए। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बेनाड्रिल काउच सिरप, जो खांसी की सिरप है। और अभी ठंडी का मौसम में अक्सर लोगों का खांसी की प्रॉब्लम हो जाता है या पुराना कफ है गले में। इससे रिलेटेड मैं जानकारी देने वाली हूँ इस वीडियो में। वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा देखते रहिए, कट कट के मत देखिए। और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन में प्रेस कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे तक मिलते रहे नोटिफिकेशन। तो ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बेनाड्रिल कॉफ सिरप, ठीक है। तो ये लेने से आपको कौन सी फ़ायदे होने वाली है। जैसे कि बच्चे हैं 2 साल या 3 साल, खांसी है, तो उनके लिए क्या करना है। उनके लिए बेनाड्रिल कॉफ सिरप 2 साल से नीचे है तो उनको नहीं देना है। 2 साल से ऊपर है, 3 साल 4 साल या 5 साल, तो बेनाड्रिल कॉफ सिरप आप दे सकते हैं। जैसे कि खांसी है, गले में कफ है, ठीक है, खांसी है, गले में कफ है, या पुराना खांसी है, कम नहीं हो रहा है, बहुत सिरप ले लिया लेकिन कोई असर नहीं हो रहा है, तो इस टाइम पे आप बेनाड्रिल कॉफ सिरप बच्चे को पिला सकते हैं। और एडल्ट के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है, ठीक है। एडल्ट को, जैसे कि बुजुर्ग लोग हैं घर में या बॉयज़ है 20 साल 25 साल 15 साल, तो इस बॉयज़ को भी और बुजुर्ग लोग को भी आप दे सकते हैं बेनाड्रिल कॉफ सिरप। ये नज़दीकी मेडिसिन स्टोर, मेडिसिन शॉप या डिस्पेंसरी में आपको हर जगह में अवेलेबल मिल जाएगा बेनाड्रिल। अब बहुत ही पुराना ब्रांडेड कंपनी है, जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का है। और आपको ये नज़दीकी मेडिसिन स्टोर में आपको मिल जाएगा। गले में कफ है या गले से लेकर मुंह तक खांसी आ रहा है, ज़्यादा बार बार खांसी हो रहा है, ठीक है, तो इस टाइम पे आप बेनाड्रिल कॉफ सिरप ले सकते हैं। 2 चम्मच करके, यानी कि 10 ml, 2 ढक्कन, दिन को 3 टाइम खाना खाने के बाद लेना है। लेकिन ये सिरप जिस टाइम पे ले, इस टाइम पे आप पानी मत पीजिए, ठीक है, पानी नहीं पीना है। इसके साथ कौन सी एंटीबायोटिक लेना है, इसका वीडियो का लिंक मैं वीडियो के नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इसमें आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। और एक बात, ये बच्चों को भी दे सकते हैं जो 2 साल या 3 साल है, और एडल्ट के लिए तो बोल ही दिया। पुराना खांसी है, बहुत सिरप ले लिया, असर नहीं हो रहा है, तो इस टाइम पे बेनाड्रिल कॉफ सिरप आप ले सकते हैं, ठीक है। तो इसका पूरा डिटेल्स बता दिया। अगर कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में आप निःशुल्क में पूछ सकते हैं। और एक बात, ज़रूर लाइक करना वीडियो को, और अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ शेयर करना, क्योंकि उनको भी ऐसा प्रॉब्लम से झेल रहा हो, फ़ायदा हो सके। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो, थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहिए। थैंक यू, टेक केयर, बाय।